my channel Bloggle Beauty. If you guys are new to this channel, hey, my name is Akanksha Singh. Hey, my name is Abhijit Singh. And we will really happy to take a moment and subscribe to my channel. अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो कमेंट जरूर कर देना. यस. हाँ, और सब्सक्राइब करके ही जाना. यस. और अगर नहीं किया अभी तक तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को. और अगर कोई वीडियो नहीं देखा है उसको भी आप चेकआउट कर सकते हो हमारे चैनल पे जाके. जो आज का चैलेंज है वो है ईटिंग 100 मंचूरियन चैलेंज. सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स कंटिन्यू टू वीडियो. सो इधर हमारा मंचूरियन आ गया है, रेडी है. तो 50 मंचूरियन इसके पास है, 50 मंचूरियन मेरे पास है. एंड इधर शेजवान चटनी है दोनों के पास. जिसको चाहिए वो यूज को वही है ना, मतलब नॉनसेंस. तो यही हमको खाना है. अगर जिसको चाहिए वो इसको यूज कर सकता है चटनी के साथ. मेरे को नहीं लग रहा जीत लेगा, बट चलो. टोटल 50 दोनों के पास है तो काउंट करने को भी इजी रहेगा. 1 2 3 स्टार्ट. लाइक भी करो, कमेंट विद वीडियो देखने के बाद शेयर करना. आई थिंक इसमें मैं कुछ जाऊंगी. करती हूँ. बस मंचूरियन ही हम लेते हैं. चटनी करूँगी. पार सकूं. सो गाइस अभी हम लोग खाते हो गए हैं. अब दीदी मेरा गिनेगी और मैं दीदी का प्लेट दे दो. So you have to give time. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 नहीं है. Oh my God. ये क्या हुआ? मेरा 29 ही है. तेरा 29 है अभिजीत. हाँ हाँ. 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 28 है. सो इधर जितना हुआ है एक से हार गई. एक से हार गई. बट कैसे हार गई? गिनना. 10 9 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. सो ये गाइस हार गई है मेरी दीदी। मतलब बरोबर थे बट एक मंचूरियन से हार गई। मतलब मैंने कुछ 23 खाया, 22 और तूने 21। बस एक मंचूरियन। एक बट कोई ना, ठीक है। हाँ तो चलेगा। दीदी हार गई है तो पनिशमेंट तो जरूर मिलता है। नेक्स्ट चैलेंज मैं जीतूंगी, इसकी गारंटी मैं दे रही हूँ। ओ गारंटी है। यस, इसकी गारंटी मैं दे। तो पनिशमेंट तो हर चैलेंज में मिलता है, तो ये चैलेंज में भी मिलेगा ही। और ये पनिशमेंट मैंने नहीं सोचा है। ये मुझे यही क्लियर बोलना था, बिकॉज पिछली बार मैंने सोचा था, इस बार मैंने बोला अभिजीत जो भी पनिशमेंट रहेगा तू सोच, चाहे वो तेरा हो या मेरा हो। हाँ राइट। तो मैंने सोचा है पनिशमेंट, तो देखो अभी पनिशमेंट ये क्या है, दूध है। आप सभी देख सकते हैं दूध और दूध, बस दूध पीना है। बस दूध पीना है, मैं पी लूंगी। नहीं ऐसा नहीं है। ये 2 मंचूरियन। अरे ये है ना चटनी के साथ देना, मंचूरियन खाते हो क्या? चलो ये खा पहले, पूरा डुबो दूध के साथ दोनों मंचूरियन। हाँ पूरा मिल्की होगा। ये देख ऐसे, मेरे पे छोटा भाई है ऐसे। बट कोई नहीं, बहुत प्यारा है गाइस, इसको फॉलो करो इंस्टा पे। इंस्टा आईडी बता दे नीचे। हाँ ये इंस्टा आईडी मेरा है। और ब्लॉगल ब्यूटी का इंस्टा आईडी आप लोगों को और उन्हें अपना भी पर्सनल जो ऑफिशियल ब्लॉगल ब्यूटी का चैनल है उसका भी इंस्टाग्राम खोला है, तो अगर आप चाहो तो उसको भी जाके फॉलो कर सकते हो। और मैं चाहती हूँ कि अभिजीत को भी जाके आप लोग फॉलो करो, वो रील्स बनाता रहता है, वो ज्यादा एक्टिव है मेरे से भी ज्यादा। आप इसको भी जाके दीदी स्टार्ट करते हैं। अरे यार ये देखो, इसने दूध का भी कलर लाल कर दिया। तो ये देखो, ये ना बहुत गंदा चिल्ला रहे हैं। उस दिन जलेबी में हल्दी और अभी ये चल दीदी लेट्स ईट। तू देख खाएगी नहीं, ऑफिस जाएगा। मैं अपने हाथ से खाती हूँ, छोड़ दे। अरे खाएगी और देख ऑफिस गया दूध में। असली दूध है, नकली पनिशमेंट हम करते ही नहीं है। रुको दीदी 1 मिनट। इसको आप मत फॉलो करो इंस्टा पे, कोई जरूरत नहीं है, ऐसा पनिशमेंट है। अच्छा लगता है मेरे हिसाब से। कैसा लगा? फोकस, कैमरा जूम। मतलब तेरा वो पनिशमेंट दो, अभिजीत गोला खाना है, टीचर बन जाती है मेरी। और चल आज के लिए मैं तेरा टीचर। दूध नहीं पीना? हाँ नहीं, चल दूध नहीं पीना वैसे भी, बस मंचूरियन खाना है आज। तेरा मंचूरियन दोस्त है ना, तेरा दूध भी मिल लूंगी। चटनी, चल अब चटनी डुबो के खा ले। खा ले। खा कर ये क्लियर करके आपसे मिलते हैं। तो इधर ही हमारा चैलेंज खत्म होता है। हाँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, सबसे जरूरी वो है। और मुझे कमेंट में जरूर बताना कि हम दोनों भाई बहन का 100 लोग वीडियो देखे, 100 लोग वीडियो देख रहे तो 100 लोग मतलब कमेंट तो करो यार। यस, कमेंट देख के ना मजा आता है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है आप देखो, लाइक करो, मुझे इसमें भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और अगर कमेंट करोगे तो वो ज्यादा अच्छा लगेगा, कि पता भी चलेगा कि हमारा वीडियो कौन देख रहा है, हमारे रियल सब्सक्राइबर कौन है जो स्टार्टिंग से हमको फॉलो कर रहे हैं और कब तक हमारे साथ रहेंगे हमारे जर्नी में, हमको ये भी देखना है। तो कोई ना, ठीक है, अगर जो देख रहा है उसके लिए तो, और जो मुझे सपोर्ट कर रहा है वो तो मतलब दिल से थैंक यू उनको। बट कोई नहीं, और मैं चाहती हूँ कि अभिजीत को आप लोग इंस्टा पे जरूर जाके फॉलो करो। यहाँ है अभिजीत का आईडी, और इधर रहेगा ब्लॉगल ब्यूटी का आईडी जिसपे मैं एक्टिव रहती हूँ, मतलब मैं ही वो ब्लॉगल ब्यूटी का अपडेट मिलता रहता है। यस, उस पे रहेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट करके भी जरूर बताना वीडियो कैसा लगा, और आगे हम लोग कौन सा चैलेंज करें, क्या ब्लॉग बनाए। अगर आप चाहोगे तो मैं ब्लॉग भी बनाऊंगी, अगर कमेंट करके मुझे कोई बोलेगा तो मैं जरूर वो भी करूंगी। तो तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और कमेंट करके जरूर बताना कि ये वीडियो कैसा था। तब तक के लिए बी सेफ, टेक केयर, अपना ध्यान रखो सब लोग, बाय।